हाय गाइस, मैं कान्हा टेकी ग्रीक से। तो और गाइस आज हम रिव्यू करने वाले इस LG के स्मार्ट फ्रिज का, जिसका नाम है LG CZ204CLAV। सो लेट्स गेट टेकी। सो गाइस, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये एक स्मार्ट फ्रिज है एंड ये एक साइड बाय साइड डोर फ्रिज है गाइस, एंड जिसमें आपको थिंक यू टेक्नोलॉजी मिलती है जिसके थ्रू आप अपने फ़ोन को, मतलब अपने फ्रिज को फ़ोन के थ्रू कंट्रोल कर सकते हैं। जैसे कि इसका टेम्परेचर अप डाउन करना है, इसमें एक फीचर आता है हाइजीन फ्रेश, वो ऑन ऑफ करना। आप अपने फ्रिज का स्टेटस देख सकते हैं, ऑन है कि नहीं, ऐसा फीचर्स। सो मैं आपको दिखाता हूँ एक एक करके। तो गाइस देखिए, सबसे पहले तो आपको इस पे ये एक वाटर डिस्पेंसर मिल जाता है, जिस पे आपको क्यूब आइस, क्रस्ड आइस और वाटर का फंक्शन मिल जाता है। और यहाँ पे आपको वाईफाई भी मिल जाता है। ये देखिए, अभी जैसे कि मैंने दिखा रहा है, वाईफाई से कनेक्टेड है। और 16 डिग्री पे मेरा फ्रिज है और फ्रीजर -16 डिग्री पे मेरा फ्रीजर है एंड 3 डिग्री पे मेरा फ्रिज है। तो और ये देखिए गाइस, आपको इसके बाद खोल कर भी दिखाना चाहूँगा। ये अंदर से इसका लुक कुछ ऐसा आता है गाइस। एंड तो गाइस, अब मैं चलिए ये देखिए, आपको इसमें और बता देता हूँ। इसमें ये जो वाटर डिस्पेंसर है, नॉन प्लम्बिंग है, मतलब आपको इसमें एक टैंक मिलता है फ्रिज के अंदर। उसके अंदर आपको पानी भरना होता है, उसी के थ्रू पानी आता है, मतलब कोई एक्सटर्नल कनेक्शन की आपको ज़रूरत नहीं है। और आपको इसमें लॉक का फंक्शन मिल जाता है। और मैं आपको एक बार इसके ऐप से चेंज करके भी दिखा देता हूँ इसका टेम्परेचर वगैरह। तो गाइस, आप जैसा कि देख पा रहे हैं, एक सेकंड, तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, ये जैसा कि मैंने ऐप से चेंज किया था, फ्रीजर का टेम्परेचर हो गया है -19 डिग्री और फ्रिज का टेम्परेचर हो गया है 2 डिग्रीज। और ये हाइजीन फ्रेश पावर पे चल रहे हैं अभी। और गाइस, और मैं जो कि आपको बता रहा था, इसमें सेल्फ डायग्नोसिस आता है, वो एक सेकंड मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए गाइस, अगर आप, मतलब ये जो आपको वहाँ पे दिख रहा है, लाइक जहाँ पे डोर कूलिंग प्लस लिखा हुआ है, अगर आपके फ़ोन में NFC और अगर आप वहाँ पे टैप करते हैं, तो अगर आपके फ्रिज में कोई भी खराबी है तो आपको पता चल जाता है। तो बस गाइस, आज की वीडियो के लिए इतना ही। देखने के लिए थैंक यू। जय हिंद, वंदे मातरम।